So these are the detailed notes which I have sent you. So what is the experiment of Frederick Grift? मैंने आपको बताया था फ्रेडरिक ग्रिफ्ट वॉज द साइंटिस्ट एंड फर्स्ट टाइम दिस साइंटिस्ट प्रूव दैट दैट इट इज डीएनए विच एक्चुअली एक्ट एज द जेनेटिक मटीरियल एंड नॉट द प्रोटीन्स एंड डीएनए इज द जेनेटिक मटीरियल इट गेट ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन ऑर्गेनिज्म टू अनदर ठीक है नॉट द प्रोटीन्स और द आरएनए दे गेट ट्रांसफर्ड तो व्हाट द साइंटिस्ट डिड वो भी मैंने आपको बता दिया था कि साइंटिस्ट हैज यूज्ड एन एक्सपेरिमेंटल मटीरियल mice and he also took the staphylococcus pneumoniae bacteria and with the help of this staphylococcus pneumoniae bacteria he done infection in mice so one of the very important thing that is related with this staphylococcus pneumoniae bacteria is that the staphylococcus pneumoniae bacteria produce two kind of strains theek hai so first is the smooth strain The S strain bacteria and other is the rough strain. Okay, how the scientists know these are the smooth cells or the smooth strains. So here in case of smooth cells, जो smooth cells थे उनका shiny appearance था because such colonies of bacteria, which are smooth strain bacteria, they generally has mucus polysaccharide coat present in them. And another type of bacteria that is a rough strain bacteria, they do not have mucus polysaccharide coat. So the properties, the virulent properties of the smooth strain bacteria are because of the presence of the mucus polysaccharide coat. So that's why when these smooth strain bacteria, they are used by scientists for causing infection in mice. What the scientists observe, ki when the infection it proceeds in the mice by smooth cells. तो माइस जो है उसकी क्या हो जाती है डेथ हो जाती है ठीक है बट व्हेन द साइंटिस्ट यूज द रफ स्ट्रेन बैक्टीरियास एंड कॉज इन्फेक्शन इन माइस द माइस इज नॉट सपोज टू डाई बिकॉज़ द आर स्ट्रेन बैक्टीरियास दे आर द नॉन विरुलेंट टाइप ऑफ बैक्टीरियास बिकॉज़ ऑफ द एब्सेंस ऑफ म्यूकस पॉलीसेक्राइड कोट तो देखो यहां पे बहुत ही इजी मेथड में लिखा है स्मूथ स्ट्रेन बैक्टीरियास दे प्रोड्यूस स्मूथ कॉलोनीज ऑन द कल्चरल प्लेट And rough stain bacteria they produce rough colonies on culture plate. ठीक है? इसमें shiny appearance था, इसमें नहीं था. Then second thing is कि smooth stain bacteria have a polysaccharide coat. ठीक है? These are mucus polysaccharide coat. In rough stain bacteria the mucus polysaccharide coat is not present. Okay? So absence of mucus polysaccharide coat in rough stain bacteria. Then virulent properties they are associated with smooth stain bacteria they cause severe pneumonia in the mice because of which the death of the mice takes place and in rough stain bacteria the non virulent properties are there they does not cause pneumonia in mice and as a result the mice remains alive dekho bete yahan pe bilkul simple way mein diagrammatically represent kiya ki when the scientists use a living virulent strain ठीक है तो उस समय माइस्ट्रेस की डेथ हो गई अगर मैं विरुलेंट स्टेन बोल रही हूं दिस मींस आई एम हियर टॉकिंग अबाउट द स्मूथ स्टेन बैक्टीरियास सो व्हेन द साइंटिस्ट अप्लाई दिस बैक्टीरियास व्हाट हैपेंड द माइस डाइड बिकॉज़ ऑफ सीवियर एनीमिया निमोनिया ओके सेकंड केस में उसके बाद वो कहते हैं कि अगर उसने रफ स्टेन बैक्टीरियास यूज किए तो लिविंग ए विरुलेंट एंड कॉ स्टेन अगर उसने यूज किया तो व्हाट ही सी कि माइस जो है ना उसकी डेथ नहीं होगी माइस रिमेन अलाइव Okay, so this means these are our stain bacteria. And in the second series of experiment, what the scientists did, scientists जो थे उसको पता लग गया कि smooth stain bacteria they have the virulent type of properties. So he start these smooth stain bacteria जो है उसको उसने heat killed किया, ठीक है 100 degree Celsius से भी ज़्यादा temperature तक उसको heat किया and then apply on the mice. What the scientists observed, the mice live. माइस जो है वो जिंदा रहती है दिस मींस दैट द सब्सटेंस दैट इज एक्चुअली प्रेजेंट इन द स्मूथ स्ट्रेन बैक्टीरिया व्हेन दे आर हीटेड अप टू अ सर्टेन टेंपरेचर देन सम ऑफ द प्रॉपर्टीज ऑफ दैट सब्सटेंस इट फाइनली वैनिशेस ओके आई एम नॉट सेइंग दैट 100% द विरुलेंट प्रॉपर्टीज दे गेट डैमेज आई एम सेइंग सम ऑफ द प्रॉपर्टीज ऑफ द विरुलेंट सब्सटेंस दे गेट डैमेज बट सम स्टिल रिमेन उसके बाद उसने अप्लाई किया हीट किल्ड विरुलेंट स्टेन को तो माइस जो है वो लाइव रहती है ठीक है बेटा नेक्स्ट में फोर्थ सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट में व्हाट द साइंटिस्ट डिड ही मिक्स्ड दिस हीट किल्ड स्मूथ स्टेन बैक्टीरिया
with the live A. virulent rough stain bacteria and see the observation. And what is he the gain the mice dies. उसने कहा कि अगर स्मूथ स्टेन बैक्टीरिया हेट किल्ड हैं तो इसका मतलब विरुलेंट प्रॉपर्टीज तो खत्म हो जानी चाहिए थी पर जब उसको रफ स्टेन बैक्टीरिया के साथ मिक्स किया गया ओके बेटा तो इसका मतलब स्मूथ सेल्स में से कोई सब्सटेंस जो है वो रफ सेल्स के अंदर ट्रांसफॉर्म हुआ है ठीक है जो कैसी प्रॉपर्टीज रखता है विरुलेंट प्रॉपर्टीज रखता है और उसी की वजह से माइस की क्या हो गई है डेथ हो गई है ऑन द बेसिस ऑफ दिस द साइंटिस्ट कंक्लूड दैट द स्मूथ सेल्स दो दे आर हेट किल्ड बट द सब्सटेंस दैट कैरीज द विरुलेंट प्रॉपर्टीज इट इज नॉट 100% डैमेज द सम ऑफ द विरुलेंट प्रॉपर्टीज इट स्टिल रिमेन्स इन द हेट किल्ड स्मूथ सेल्स एंड फ्रॉम द हेट किल्ड स्मूथ सेल्स it finally enters into the rough cells which are the non virulent type of cells and introduce virulent properties in them and makes the rough cells virulent too and as a result the mice dies but when the question is asked to the scientist so he is not give the satisfactory answer ki whether that substance is dna or it is protein or something else theek hai so most of the biologists they do not get convinced Why I have repeated this experiment again? मैंने इसमें इसको फिर से repeat किया है क्योंकि इसमें से आता है हमें board में 5 mark question, ठीक है? जो हमेशा कई सालों से आता रहा है और आएगा भी आगे तो 4 experiment हैं उनको मैं बार बार इसीलिए बता रही हूँ so that it finally get enter into your mind और हमेशा आपके mind में fresh रहे ठीक बेटे तो Frederick Rift experiment जो है 5 marks में आ जाएगा व्हाट इज द क्वेश्चन क्वेश्चन कैसे आना है व्हाट यू मीन बाय ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल एक्सप्लेन द मैकेनिज्म ओके एंड हाउ द बायोकेमिकल कैरेक्टराइजेशन ऑफ ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल वाज डन बाय अनदर साइंटिस्ट तो यहीं पे कंप्लीट नहीं होता फ्रेडरिक रिफ्ट एक्सपेरिमेंट ओके देयर वर थ्री अनदर साइंटिस्ट देयर नेम वर एवरी मैक्लॉयड एंड मैकार्टी याद रखेंगे सभी बच्चे दे हैव यूज थ्री टाइप ऑफ एंजाइम RNases, proteases, DNases. The first time उन्होंने heat के जो heat killed smooth cells थे, उसके ऊपर जो है इन तीनों enzymes को apply किया. तो in the first case they use RNases. So these RNases they digest the RNA, but other two things they get transformed into the rough cells. तो देखो RNA नहीं जाएगा, पर proteins भी जाएंगे, DNA भी जाएगा. उसके बाद वो क्या देखते हैं कि mice की death हो जाती है. ओके तीनों साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया कि माइस की डेथ हो जाती है एंड इन सेकंड केस दे यूज द प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम प्रोटीएसेस एंड सी द रिजल्ट तो अब क्या है प्रोटीन जो है वो नहीं जाएंगे पर डीएनए अभी भी क्या है अगेन द साइंटिस्ट दे सी कि माइस अगेन डाई एंड इन द थर्ड केसेस व्हेन दे अप्लाई द डीएनएसेस एंजाइम दे डाइजेस्ट द डीएनए एंड डू नॉट अलाउ द डीएनए टू एंटर इनटू द रफ सेल So in that case, a surprising event it happens. The mice remains alive. So from all the above three series of experiment, the scientists conclude that it is not the protein, it is also not the RNA, but it is the DNA that is responsible for virulent properties. Okay, बेटे अब ये फिर से आपको एक बार clear करवा दिया मैंने and Hershey and Chase experiment जो था उसमें बस आप इतना याद रखेंगे कि Hershey and Chase they have used bacteriophages. What are bacteriophages? Bacteriophages are those viruses which infect the bacteria. And which bacterium they have selected? They have selected the bacterium E. coli. Escherichia coli bacterium उन्होंने लिया. ठीक है? तो they put these bacteriophages. ठीक है? Some group of bacteriophages they are allowed to grow on a culture plate that contain phosphorus. ठीक है जिसमें रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस प्रेजेंट था और दूसरे बैक्टीरियम्स जो हैं बैक्टीरियोफेजेस जो थे उनको ऐसे कल्चरल प्लेट पे ग्रो किया विच कंटेन्स द सल्फर रेडियो एक्टिव सल्फर तो व्हाट हैपेंड एज यू नो दैट इट इज रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस एंड सल्फर तो इन द फर्स्ट केस द रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस इट एंटर्स इन टू द डीएनए क्योंकि डीएनए जो है वो इजिली रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस को ले लेगा बिकॉज उसके अपने स्ट्रक्चर में भी फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट है ठीक है बेटे तो हियर द रेडियो एक्टिविटी सीन इन द डीएनए ऑफ द वायरसेस ओके
Now in the second case, the bacteriophages, they are allowed to grow on that culture plate where radioactive sulfur is there. So here the radioactivity, it is actually seen in the proteins because sulfur is not the constituent of the DNA. So DNA jo hai bacteriophages ka, unhone sulfur atoms ko pick nahi kiya. So radioactivity kis mein rahegi? Proteins mein hi rahegi. So dono hi tarah ke bacteriophages, they are used and they start causing infection in E. coli bacterium. So when these bacteriophages, they act on the body of E. coli bacterium, they start causing the lysis of the bacterial cell. Lysis word ka matlab hota hai breakdown. So unhone bacterial cell ko todna shuru kar diya. Theek hai? To uski wajah se jab bacterial cell jo uska lysis kaise hota hai, jab virus apna genetic material bacteria mein introduce kar deta hai. Theek hai? To these bacteriophages, they introduced their DNA into the bacterial cell. And what the bacterial cell did, the bacterial cell, they assume viral DNA as their own and start producing more and more viral DNA. So as a result, the lysis of the bacterial cell, it again get fast. Theek? And when the complete lysis of the bacterial cell, it takes place, then by applying the process of centrifugation, मैंने आपको क्लास 11th में भी बताया था, centrifugation is a kind of a method in which we generally separate the sediments on the basis of their density. ये एक machine होती है जिसको हम centrifuge कहते हैं, and it has a circular motor, and that circular motor has so many gaps in the form of a ring. उस circular motor के साथ एक circular ring attach होता है जिसमें काफी सारे holes होते हैं circles की form में. तो हम test tubes उन holes के अंदर arrange कर देते हैं. So when we give electricity to this motor of centrifuge, it rotates with the angle of 360 degrees. So as a result, all the test tubes which are arranged in the circular holes, they also rotate, and the substances which are present in these test tubes, they get separated in the according to its density. Okay, different sediments are formed. So jab unhone bacterial cell jo hai uska centrifugation kiya, तो प्रोटीन्स जो है उसमें से अलग हो गए और जो डीएनए था वो बैक्टीरियल सेल के साथ अलग हो गया. ठीक है बेटे? तो डीएनए जो था उसकी एक अलग सेगमेंट बन गई और जो प्रोटीन था वो सुपर नेटेंट में मतलब नीचे रह गया. तो दोनों ही केसेस में उसने देखा, इन द फर्स्ट केस व्हेन दे ऑब्जर्व द बैक्टीरियल सेल, दे सी दैट द रेडियो एक्टिव डीएनए, it is actually present in the bacterial cell. Bacterial cell ke andar unhe radioactive DNA nazar aaya, jisko humne phosphorus mein grow kiya tha. Usme DNA kaisa tha? Radioactive tha. And in the second case, as you know that the DNA is not radioactive, the radioactivity is there in the protein. To fir usko aise bacterial cell mile jisme DNA to present tha par wo radioactive nahi tha. Radioactivity usko bahar wale substance yani super natant jo protein tha usme nazar aayi. तो दोनों ही केसेस से व्हाट द साइंटिस्ट कंक्लूड, हर्शे एंड चेज, दे कंक्लूड दैट इन बोथ द केसेस वेदर द रेडियोएक्टिव डीएनए इज प्रेजेंट इन द सेल और इन सेकंड केस वेदर द डीएनए इज नॉट रेडियोएक्टिव, बट द थिंग दैट एंटर्स इनटू द बैक्टीरियल सेल इज ओनली डीएनए एंड इट इज नॉट द प्रोटीन. सो ऑन द बेसिस ऑफ दिस एक्सपेरिमेंट अगेन द साइंटिस्ट दे प्रूव दैट इट इज ओनली द डीएनए दैट ट्रांसफर फ्रॉम वन सेल टू अनदर. And it also carries the virulent properties, and it is responsible for other kind of hereditary characters in a living organism. Okay, bete. So this is clear to all of you. Now, is there any question? Yes, bete. Speak up. यहाँ तक सभी students को clear है students? Pranav, yes, Pranav is there in the meeting? Dipinder, नहीं Dipinder तो 11th में है. यस मैम. बेटे प्रणव समझ आ गया बेटे? यस मैम. ओके दीपिंदर, दीपिंदर समझ आ गया बेटे? बाकी सभी स्टूडेंट, निशान, जैस्मिन, तिशा, सिमरन, सब बच्चों को समझ आ रहा है? देखो मैं आपसे बार बार इसलिए पूछ रही हूँ बिकॉज दोनों के क्वेश्चन नंबर ऑफ टाइम बोर्ड के एग्जाम में आ चुके हैं और हमेशा ये 5 मार्क क्वेश्चन होते हैं, तो हमने किसी भी हालत में अपने 5 मार्क क्वेश्चन नहीं जाने देते. ठीक है,
So you must go through the experiment. Now I am starting with my next topic, and my next topic is on page number 102, section 6.2.2, properties of genetic material, DNA versus RNA. ठीक है, तो here we are going to discuss the properties of the genetic material. So you know that there are two types of nucleic acid, DNA and RNA. So here some of the points that are visible on your screen. What the author said, that both type of nucleic acid, they act as hereditary material in majority of the organism. As in the beginning of the chapter, you get familiar that DNA is the genetic material in majority of the living organism. Though RNA also act as genetic material, but RNA act as a genetic material in the primitive type of organism as compared to the advanced one. ठीक बेटे, तो उसमें मैंने आपको ये बताया था कि why the RNA it is found in the primitive type of organisms, because you know that the prokaryotic organisms or the primitive type of organisms, they generally have the shorter lifespan. ठीक है, because उनके अंदर hereditary material कौन सा है, RNA है. And if you see the structure of the RNA, then there are certain specific type of structural you can say features that are present in the RNA, which enhances their reactivity. And if the RNA molecule has more reactivity, this means its stability is less. Okay, बेटे? So if you see the structure of RNA, अगर हम सिर्फ और सिर्फ RNA के बारे में सोचें, तो आपको नजर आ रहा है कि there is a pentose sugar. ठीक है, how many carbon atoms are present in that pentose sugar? 5 carbon atoms are there. तो आपको पता है कि कार्बन नंबर 2 पे ध्यान देंगे सभी स्टूडेंट, ऑन द कार्बन नंबर 2. ठीक है, हर एक जो आरएनए को बनाने वाला न्यूक्लियोटाइड है उसमें पेंटोज शुगर में कार्बन नंबर 2 पे एडिशनल हाइड्रोक्सिल ग्रुप इज प्रेजेंट. ठीक है, एक एडिशनल हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट होता है जो उसकी रिएक्टिविटी जो है उसको बढ़ाता है. तो व्हेनेवर द आरएनए मॉलिक्यूल इट कम्स इन कॉन्टेक्ट विद any of the other chemical species, which is also a highly reactive species, it immediately do the reaction with that species. So RNA जो है वो mutate बहुत faster करता है, because उसके reactivity बहुत ज़्यादा है, और इसी वजह से उसकी stability कम है. So it is generally found in those organisms whose lifespan is of less. So bacteria, viruses जो इनका lifespan बहुत ज़्यादा time का नहीं होता. ठीक बेटे, तो इसीलिए इनमें RNA genetic material होता है. देखो यहाँ पे इन द बिगनिंग ऑफ द पैराग्राफ व्हाट इज गिवन की आरएनए इट इज जनरली फाउंड एज अ जेनेटिक मटेरियल इन सो मेनी बैक्टीरियम्स. वन ऑफ दैट बैक्टीरियम इज द ठीक है वायरसेस के अंदर भी है. जितने बैक्टीरियल सेल्स हैं उनमें तो आरएनए प्रेजेंट है. वायरसेस में टीएमवी वायरस आपने सुना हुआ है, टोबैको मोजाइक वायरस जो टोबैको में मोजाइक डिजीज कॉज करता है. ठीक है बेटे, जितने बैक्टीरियोफेजेस हैं, बैक्टीरियोफेजेस आर दोस वायरसेस दैट एक्ट ऑन bacteria, उन सभी में भी RNA act as a genetic material. But this RNA not only behaving as a genetic material, it is also performing some of the important significant functions. ठीक, तो RNA जो है वो messenger RNA की तरह भी function करता है. मैंने आपको बताया था messenger RNA जो है, क्योंकि उसके name से पता लग रहा है, the messenger RNA it generally carries messages of for amino acids. ठीक है, what kind of amino acids they join and they later have to form the proteins. कौन सी amino acid join करेंगी और proteins बनाएंगे, तो उसके लिए messages हमारे पास कौन carry करता है, messenger RNA carry करता है. ये function भी RNA का है. Another thing is कि RNA sometimes behave as an adapter molecule. ठीक है, if the particular organism is showing certain kind of adaptation, so RNA it is also playing some of the important role in metabolic reactions also. RNA catalyst, they are very much popular. Okay, sometimes the RNA, it also acts as structural unit. So here I am talking about the structural unit, which actually acts as a site for protein synthesis. So yahan pe main baat kar rahi hu ribosomal RNA. Theek hai bete, ribosomal RNA, aapko pata hai ribosomes ko hum kya kehte hain, protein factories of the cell. और उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है, दैट प्रोसेस इज नोन एज ट्रांसलेशन. व्हाट इज ट्रांसलेशन? इट इज द सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन्स फ्रॉम मैसेंजर आरएनए. फिर से सुनेंगे,
It is a synthesis of proteins from messenger RNA. That is known as the translation. और हमेशा याद रखिए कि translation का process जो है वो ribosomes में होता है. और ribosomes की two units हैं. If you remember the chapter, cell as a unit of life. ठीक है, how many units are there in the ribosome? Two subunits are there, larger subunit and smaller subunit. ठीक, तो इसकी larger subunit जो है उसमें वो कहता है कि अमाइनो एसिड्स जो हैं कौन लेकर आता है, राइबोसोमल आरएनए लेकर आता है आफ्टर रीडिंग द कोडॉन्स दैट आर प्रेजेंट ऑन द मैसेंजर आरएनए. और उसके बाद वो अमाइनो एसिड्स जो हैं दे गेट माइंडेड विद ईच अदर. ओके बेटे, और उसके बेसिस पे प्रोटीन्स जो हैं दे आर लेटर फॉर्म. तो आरएनए इज प्लेइंग सम ऑफ द इंपॉर्टेंट फंक्शन. इफ आरएनए इज नॉट देयर द डीएनए इज नॉट एबल टू परफॉर्म ऑल द लाइफ रिलेटेड एक्टिविटी. So here some of the properties the author observed that must be present in the genetic material. वो कहते हैं कि कोई भी substance जो है ना उसको genetic material होने के लिए उसमें ये सारे properties होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. तो देखो what is the first property that a particular substance should be able to replicate. कोई भी substance अगर DNA है या RNA है कोई भी genetic material है तो वो एक आइडियल जेनेटिक मटेरियल तब हो सकता है इफ इट इज एबल टू रेप्लिकेट. अगर वो अपनी रेप्लिकास अपनी कॉपीज बना सकता है. तो अगर हम आरएनए की बात करें या अगर हम डीएनए की बात करें तो डीएनए भी अपनी कॉपीज बना सकता है और आरएनए भी अपने जैसी और कॉपीज बना सकता है. इसका मतलब बोथ ऑफ देम कैन एक्ट एज जेनेटिक मटीरियल. द सेकेंड थिंग इज इट शुड बी केमिकली एंड स्ट्रक्चरली स्टेबल. कहते हैं कि जेनेटिक मटीरियल ऐसा होना चाहिए आइडियल जेनेटिक मटीरियल जिसका केमिकल स्ट्रक्चर के बेसिस पे वो स्टेबल होना चाहिए. तो अगर मैं आरएनए के बारे में कहूँ तो आरएनए जो है इट हैज लेस स्टेबिलिटी एज कंपेयर टू डीएनए बिकॉज इन आरएनए ऑन कार्बन नंबर 2 वन एडिशनल हाइड्रोक्सिल ग्रुप इज प्रेजेंट एंड दैट इज द मोर रिएक्टिव ग्रुप. तो एज अ रिजल्ट द रिएक्टिविटी इज मोर एंड स्टेबिलिटी इज लेस इन केस ऑफ आरएनए वेयर एज इन केस ऑफ डीएनए this additional hydroxyl group is not present on carbon number 2. Okay, another very important thing is ki in DNA thymine is present whereas in RNA a modified form of thymine is there which is 3-methyl uracil. theek hai to ye uracil yahan pe present hota hai I think to uski wajah se jo hai wo kehte hain ki 5-methyl uracil is there. to uracil jo hai na वो जो है इसके लेस स्टेबिलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है आरएनए की बिकॉज इन द हायर क्लासेस यू आर गोइंग टू स्टडी अ वेरी इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ मैकेनिज्म दैट इज कंसर्न्ड विद डीएनए. इट इज नोन एज डीएनए रिपेयर मैकेनिज्म. तो डीएनए रिपेयर मैकेनिज्म जो है ना वो थाइमिन की वजह से होता है. तो डीएनए जो है इसके अंदर प्रॉपर्टी है कि अगर कोई गलत बेसिस अटैच हो जाते हैं डॉटर डीएनए में डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम से तो डीएनए रिपेयर कर सकता है अपने आप को. But such type of repair mechanism is not found in case of RNA because in RNA thymine is not there. Instead of thymine, the 5-methyl uracil is there. Okay, बेटे. Third point में देखिए क्या लिखा है. It should have scope for changes that are essential for evolution. All of you know the term evolution. Evolution word का मतलब होता है origin of new species. तो कहते हैं कि जब भी कोई नई species develop होती है तो उसके लिए changes आना जो है वो जरूरी है. तो जेनेटिक मटेरियल एन आइडियल जेनेटिक मटेरियल शुड बी सच दैट दैट इट वेलकम चेंजेस. ठीक है, वो चेंजेस जो है हमको वेलकम कर सके उनके अकॉर्डिंग अपने आप को एडजस्ट कर सके. तो अगर हम आरएनए की बात करते हैं तो आपको मैंने पहले ही बताया था कि आरएनए कैन हैंडल द चेंजेस बिकॉज बट इट्स रिएक्टिविटी इज मोर. सो म्यूटेशन का जो रेट है ना आरएनए के अंदर बहुत फास्ट है. तो अगर वो बहुत जल्दी जल्दी म्यूटेट करेगा तो सर्वाइवल रेट जो स्पीशीज का इट विल बी एट स्टेक. बट इफ वी आर टॉकिंग अबाउट डीएनए तो एज यू नो दैट डीएनए रिएक्टिविटी इज लेस एंड स्टेबिलिटी इज मोर. सो डीएनए आल्सो अंडरगोस म्यूटेशन बट एट अ स्लोअर रेट. ठीक है, तो स्लो स्लो अगर म्यूटेशन आती है ना तो फिर सर्वाइवल रेट स्पीशीज का इंक्रीज होता है और न्यू स्पीशीज का ओरिजन और एवोल्यूशन होता है. तो आरएनए जो है वो म्यूटेट फास्टर करता है एंड डीएनए जो है वो स्लोली स्लोली म्यूटेशंस जो है हमको आने देता है जिससे स्पीशीज का ओरिजिन सक्सेसफुल रहता है. ओके बेटा, फिफ्थ पॉइंट देखेंगे. इट शुड फॉलो द मेंडेलियन प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस. तो कहते हैं कि मेंडल के जो 3 लॉज हैं
उनको फॉलो करने के लिए इनके पास एजेंट्स होने चाहिए था, यू नो दैट इन डीएनए एंड इन केस ऑफ आरएनए, ठीक है, मेंडेलियन फैक्टर्स आर देयर, ठीक है, मेंडल ने फैक्टर्स वर्ड यूज किया था जीन्स के लिए, तो कहते हैं कि डीएनए और आरएनए दोनों भी क्या करते हैं, जीन्स को कैरी करते हैं और जीन्स जो है वो यूनिट्स ऑफ हेरिडिटी है, तो अगर जीन्स प्रेजेंट है तो दिस मीन्स मेंडेलियन प्रिंसिपल्स जो है इनहेरिटेंस के वो ऑब्वियसली फॉलो होंगे, तो दोनों ही डीएनए और आरएनए जो है दे आर एक्ट एज जेनेटिक मटीरियल, बट इफ वी कंपेयर बोथ ऑफ देम तो डीएनए इज अ आइडियल जेनेटिक मटीरियल एज कंपेयर टू आरएनए बिकॉज ऑफ टू लिमिटेशन, नंबर वन प्रेजेंस ऑफ यूरैसिल इन केस ऑफ आरएनए एंड नंबर टू प्रेसेंस ऑफ एडिशनल हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऑन कार्बन नंबर टू इन केस ऑफ आरएनए व्हिच इंक्रीजेस इट्स रिएक्टिविटी बट डिक्रीजेस इट्स स्टेबिलिटी. ओके चिल्ड्रन, तो ऑल ऑफ व्हाट आई हैव डिस्कस्ड विद यू दैट इज गिवन इन दिस टेबल. तो देखो डीएनए में डीऑक्सीराइबो शुगर इज देयर, इन केस ऑफ आरएनए राइबो शुगर इज देयर, इन केस ऑफ डीएनए थायमिन इज प्रेजेंट. ओके, आरएनए में जो है यूरैसिल प्रेजेंट होता है, डीएनए जो है मोस्टली जेनेटिक मटीरियल है 90% स्पीशीज के अंदर, आरएनए जो है वो यहाँ पर देखिए मैसेंजर की तरह भी बिहेव करता है, एडेप्टर रोल भी प्ले करता है, वायरसेस में मोस्टली आरएनए एक्ट एज जेनेटिक मटीरियल. आपको बताया था दोस वायरसेस विच हैव आरएनए एज द जेनेटिक मटीरियल दे आर नोन एज अरैकनोवायरसेस एंड हियर स्पेशल टाइप ऑफ प्रोसेस अकर इन दीज वायरसेस दैट इज नोन एज रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन एंड हियर फ्रॉम आरएनए डीएनए इज फॉर्म then from DNA RNA again is formed and then from RNA proteins are formed. So this process is known as reverse transcription. It happens in retroviruses and in one enzyme is involved known as reverse transcriptase. Okay, but DNA की stability ज़्यादा है, सभी को पता है. RNA की stability कम है क्योंकि 2- carbon पे additional OH group present है जो उसको ज़्यादा reactive बनाता है. और इसी वजह से आरएनए जो है वो इजीली बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस की फॉर्म में कंसीडर कर सकते हैं हम उसको, और उसकी स्टेबिलिटी लेस है. फिर देखो म्यूटेशन के बारे में क्या ख्याल है, तो कहते हैं कि अगर हम डीएनए की बात करें तो लेस रिएक्टिव है तो म्यूटेट स्लोली, और अगर हम आरएनए की बात करें तो म्यूटेशन आपका सेटअप फास्टर है. नाउ इन केस ऑफ डीएनए तो डीएनए जो है कैन नॉट परफॉर्म ऑल ऑफ इट्स फंक्शन एट देयर ओन, इट इज डिपेंडेंट ऑन आरएनए फॉर देयर फंक्शन. For example, if we are talking about central dogma, that is flow of genetic information in unidirectional manner, so here DNA, it can do the further activities by getting associated with RNA. So DNA से पहले messenger RNA बनता है, जिसे हम transcription कहते हैं, और messenger RNA से protein बनती है. तो ये सारे process जो हैं, वो DNA अकेला नहीं कर सकता, उसको RNA की जरूरत है. ओके बेटे, फिर कहते हैं कि अगर हम आरएनए की बात करें तो आरएनए डायरेक्टली कोड कर सकते हैं प्रोटीन्स के लिए, बिकॉज यू नो दैट देयर इज अ स्पेशल टाइप ऑफ आरएनए राइबोसोमल आरएनए व्हिच इज फाउंड इन द राइबोसोम्स एंड दिस आरएनए कैन इजीली अटैच द अमीनो एसिड्स एंड प्रोड्यूस प्रोटीन्स. ओके, सो आरएनए जो है उसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट फंक्शंस प्रेजेंट हैं जो डीएनए में नहीं है, जो ये इंडिकेट करते हैं कि आरएनए इज द फर्स्ट जेनेटिक मटीरियल, इट इज अ प्रिमिटिव टाइप ऑफ जेनेटिक मटीरियल found in the prokaryotic type of organisms which comes first on the surface of earth. Okay, here I have already discussed why DNA is more stable than RNA. So you must remember in RNA 2-OH group is present in every nucleotide. Okay, which increase the reactivity and unstability of the RNA and it is degradable. Then presence of thymine in place of uracil. ठीक है बेटे, presence of yes, इसमें यूरैसिल प्रेजेंट है आरएनए के अंदर, थायमिन नहीं प्रेजेंट है, तो वो भी है आरएनए जो इसको लेस स्टेबल बनाता है और डीएनए को ज्यादा स्टेबल बनाता है. ठीक है बेटा, आरएनए जो है बीइंग अ बायो कैटलिस्ट, तो इन दोस बायोकेमिकल रिएक्शंस और मेटाबॉलिक रिएक्शंस वेयर आरएनए कैटलिस्ट दे आर जनरली इन्वॉल्व, तो ये रिएक्शंस तो बहुत फास्ट होंगी, पर आपको पता है कि आरएनए की रिएक्टिविटी ज्यादा है, तो उस केस में रिएक्टिविटी फास्ट होने की वजह से ये रिएक्शन तो फास्ट रहेंगी पर इन रिएक्शन की स्टेबिलिटी कम होगी. ओके, अदर थिंग इज कि डीएनए इज अ डबल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल हैविंग कॉम्प्लीमेंट्री स्टैंड विच रेजिस्ट द चेंजेस बाय रिपेयर मैकेनिज्म. डीएनए जो है वो डबल स्टैंडर्ड है, उसके टू स्टैंड है, तो उसका जो कॉम्प्लीमेंट्री स्टैंड है, ठीक है, वो एक एक्स्ट्रा स्टैंड है ना इन एडिशन टू आरएनए, आरएनए सिंगल स्टैंडर्ड होता है,
इसी वजह से वो कहते हैं कि व्हेन द डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम, ठीक है, इट जनरली पिक अप द बेसिस फ्रॉम द सेल कॉन्स्टिट्यूशन एंड इन्वॉल्व्ड इन द सिंथेसिस ऑफ डॉटर एंड डीएनए, तो अगर वो जल्दी जल्दी में कोई गलत बेस अटैच कर भी लेता है तो डीएनए के पास थाइमिन है और थाइमिन जो है वो रिपेयर मैकेनिज्म में इन्वॉल्व होता है, तो वो बेसिस को करेक्ट कर सकता है डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम, जो कि आरएनए के केस में वो नहीं कर सकता क्योंकि वहां पे थाइमिन प्रेजेंट नहीं है, वहां यूरैसिल प्रेजेंट है। ओके बेटे, तो दिस कंप्लीट्स आवर दिस टॉपिक, प्रॉपर्टीज ऑफ जेनेटिक मटीरियल डीएनए वर्सेस आरएनए। अब देखो इसके अंदर एक चीज उसने बताई थी and that is it should be chemically and structurally be stable, one of the properties this one. So you have also learned from Frederick Griffith experiment. Frederick Griffith experiment se aapne kya learn kiya hai ki when the smooth cells they get heat killed, theek hai, at a very high temperature, still some of the properties of the DNA that is found in the smooth cells they do not get damaged. To kehte hai ki ek ideal genetic material aisa hota hai जब किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में उसकी एज के साथ उसके लाइफ साइकिल और उसके प्रोसेसेस जो भी उस लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी में फिजियोलॉजिकल प्रोसेसेस होते हैं उसका उस जेनेटिक मटेरियल पे कोई इफेक्ट नहीं होगा, ठीक है, इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ ऑल द इफेक्ट्स सच एज एज ऑफ एन ऑर्गेनिज्म, किसी भी ऑर्गेनिज्म की एज के साथ उसका डीएनए जो है वो ओल्ड नहीं होता है. The type of physiological processes that are occurring in the body of the living organism, there is no effect on the DNA of that particular organism. ठीक है? तो जैसे smooth cells के अंदर DNA की properties lost नहीं हुई थी, और कुछ properties उसमें अभी भी रही थी, जिससे उस smooth cell से वो rough cell में चला गया और उसने rough cells को भी virulent बना दिया. Okay बेटे? तो this we get from the Griffith experiment, जिससे हमें ये पता लगा है. The ideal genetic material do not get old with the age of the organism, with the type of physiological reactions that are occurring in the body of the organism, or what kind of life cycle that organism has. It has no effect on the DNA of that organism. Okay, student. So this is all about page number 103. Now I am on page number 104, and the topic is RNA board. ठीक है, ज्यादातर मैंने कवर कर दिया पिछले टॉपिक में ही. तो व्हाट इज गिवन इन दिस पैराग्राफ, व्हेन लेटर यू रीड दिस पैराग्राफ देन यू फाइंड आउट दैट हियर व्हाट द ऑथर सेड दैट आरएनए इज द जेनेटिक मटेरियल व्हिच इज अ प्रिमिटिव वन एज कंपेयर टू द डीएनए, बिकॉज देयर आर सम ऑफ द इंपॉर्टेंट फंक्शंस दैट हाईलाइट दिस दैट आरएनए इज द जेनेटिक मटेरियल व्हिच कम्स फर्स्ट इन दोस लिविंग ऑर्गेनिजम्स दैट अपीयर ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ फॉर द फर्स्ट टाइम. Okay, I'm talking here about the primitive type of organisms. So, कहते हैं कि RNA is not only acting as a genetic material, whereas besides this, it is also performing some of the important functions. For example, the process of transcription. It cannot happens without the involvement of RNA. ठीक है, DNA से RNA बनता है हम कहते हैं. तो एक समय के लिए imagine करिए कि अगर messenger RNA ना बने, तो फिर ट्रांसक्रिप्शन भी कंप्लीट नहीं होगा ना ही आगे ट्रांसलेशन हो पाएगा. इसका मतलब अभी भी जो इम्पोर्टेंट फंक्शंस हैं वो सिर्फ और सिर्फ आरएनए के साथ एसोसिएटेड हैं, जिसमें ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन दे आर एक्चुअली हैपेंड बिकॉज ऑफ आरएनए, एंड देयर आर सम ऑफ द इम्पोर्टेंट टाइप ऑफ मेटाबॉलिक रिएक्शंस वेयर द आरएनए दे एक्ट एज कैटलिस्ट. व्हाट इज अ कैटलिस्ट? अ कैटलिस्ट इज अ केमिकल सब्सटेंस विच एनहांस द रेट ऑफ द केमिकल रिएक्शन विदाउट बीइंग कंज्यूम्ड इन दैट रिएक्शन. ओके, ये डेफिनेशन आपने केमिस्ट्री में कई बार सुनी हुई है. तो हियर आई एम टॉकिंग अबाउट आरएनए कैटलिस्ट, बिकॉज़ ऑफ इट्स एक्सट्रीम रिएक्टिविटी द आरएनए कैटलाइजेस सो मेनी इंपॉर्टेंट बायोकेमिकल रिएक्शंस इन आवर बॉडी. और उसके बाद देखो बेटे एक चीज और बताई है, ठीक है, एंड व्हाट इज अनदर थिंग कि भाई जो डीएनए है, डीएनए जो है वो अपने बहुत सारे फंक्शंस के लिए इट इज डिपेंडेंट ऑन आरएनए, and without the involvement of RNA the DNA cannot perform its functions. ठीक है, तो उसमें वो कहते हैं कि DNA जो है इसके काफी सारे functions जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ RNA की वजह से होते हैं. For example, अगर मैं translation की बात करती हूँ, अगर मैं transcription की बात करती हूँ, तो उसमें RNA involved है. ठीक है, transcription में messenger RNA form होता है, and जो translation है उसके अंदर जो है कौन सा आरएनए इन्वॉल्व होता है? राइबोसोमल आरएनए इन्वॉल्व होता है. तो ये दोनों फंक्शंस जो हैं वो आरएनए की वजह से नहीं होते. सो देयर आर सो मेनी इंपॉर्टेंट फंक्शंस दैट आर स्टिल कैरीड बाय द आरएनए एंड व्हिच प्रूव दैट द
that RNA is the genetic material and it comes first in primitive type of organism, and DNA is formed later on from the RNA by certain type of chemical modifications which happens in the structure of RNA, and then DNA came into existence. Okay, student. So this is all about page number 104, topic RNA world. अगला टॉपिक मैं अभी शुरू नहीं करूंगी बिकॉज काफी ज्यादा हो गया है. ठीक है, फिर से रिपीट कर दिए मैंने एक्सपेरिमेंट. नाउ आई एम वेरी मच होपफुल कि किसी को कोई डाउट नहीं होगा. इफ स्टिल देयर इज एनी डाउट तो प्लीज यू टेल. ओके, इज देयर एनी क्वेश्चन चिल्ड्रन? तो बेटे आज आपने 104 पेज में सेक्शन 6.3 आरएनए वर्ल्ड यहां तक रीड कर लेना है सभी स्टूडेंट्स ने. ठीक है, और अभी भी डाउट हो सकता है, मुझे यकीन है कि डाउट हो सकता है अभी भी.